आप सबके लिए बहुत ज़बरदस्त किस्म की एक वीडियो लेकर आया हूँ जो कि सब अपने घर में बच्चों को दिखाएं और उसके साथ जो भी बर्ड्स या परिंदे या एनिमल्स के जो पिक्चर्स आएंगे और साथ नाम आएंगे वो आप उनको आसानी तरीके से दिखा के और उनको सिखा सकते हैं और उनको गाइडलाइन दे सकते हैं। वीडियो पूरी देखें और जो भी जानवर या परिंदे की जो पिक्चर हम हाथ से बना रहे हैं वो जिसको भी अच्छी लगे उसने कमेंट में करना है कि ये सबसे ज़बरदस्त है। थैंक यू सो मच।